ધરતી પર આવું આટલા બધા સંતોના દર્શન થાય શેરનાથ બાપુ દેખાય છે બાપુ નજરે પડે અમારા દેખાય છે આપ સૌ સંતોને વડીલોને મારા ખૂબ ખૂબ પ્રણામ સાથે अनेक संकल्प लेने काम का चौवीस एक बहुजा बोल संकल्प साथे देशना चरणों में मार आना समय ईश्वरे आपे उम्र पाल पाल देश बल <laughs>

संकल्प ने पूरा करने आज चूंटी भाई बहनों चुनाव सामान्य चुनाव नहीं देश के लिए तो महत्वपूर्ण है ही भारत में स्थिर और मजबूत सरकार दुनिया के लिए भी महत्वपूर्ण है और मेरे गत रूप से यह चुनाव एंबिशन के लिए नहीं है वो एंबिशन तो 2014 में देश की जनता ने पूरा कर लिया 2024 का चुनाव मोदी के एंबिशन के लिए नहीं कांग्रेस का एजेंडा क्या है कांग्रेस कह रही है कि वो कश्मीर में जो मैंने आर्टिकल 370 खत्म कर दिया वो कहते हैं कि तीन फिर से लागू करेंगे देश में जो लोग संविधान माथे पे डर करके नाच रहे थे ना। उनकी सर्वसत्ता भी पंचायत से पार्लियामेंट तक उनका राज था कश्मीर में भी उनकी सरकारें थी लेकिन वे कभी भी देश का संविधान सब जगह पे लागू नहीं कर पाए मोदी के आने तक देश में दो संविधान थे एक संविधान से देश चलता था दूसरे संविधान से जम्मू कश्मीर चलता था क्या ये बाबा साहब आंबेडकर का अपमान नहीं था क्या ये भारत के संविधान का अपमान नहीं था क्या हिंदुस्तान के कोटि कोटि जनों का अपमान तो सरदार पटेल की भूमि से आता अगर सरदार पटेल होते तो देश का संविधान जम्मू कश्मीर में भी से लगा होता लेकिन जो काम सरदार साहब का अधूरा रह गया ये धरती का संतान आपका संतान ये सेवक पूरा कर दिया तीन सौ सत्तर गए तीन सौ सत्तर को तो जमीन में गाड़ चुका हूं बाबा साहब आंबेडकर का अपमान करने के उसे सारे चट्टे पट्टे को सुनो चुनौती देता हूं देश में से न फिर से तीन सौ सत्तर ला पाओगे न सीए हटा पाओगे मैंने तीन तरह कानूनी रूप से उस पर प्रतिबंध लगा दिया ताकि मेरे देश की मुसलमान बेटियों को सम्मान से जीने का हक मिले कोई सर फरा। तीन बार तलाक बच्ची की जिंदगी बर्बाद हो जाए और सिर्फ बच्चे की नहीं उसके माँ मा, बाप भाई बहन जिन्होंने शादी करके ससुराल भेजा था जब बेटी वापस लौटेगी तो उस परिवार का क्या होगा उन की रक्षा करना चाहता था और इससे मैंने तीन तलाक पर रोक लगाने का कानून बना दिया मैं कांग्रेस को जा चुनावी देता हो हिम्मत है तो खुल करके कहिए कि दोबारा तीन तलाक की मुक्ति दे देंगे और वोट के लिए तीन तलाक अलाउ कर देंगे मोदी है मुकाबला नहीं करता पाऊंगा कांग्रेस एक सांसद दक्षिण भारत को मांग कर रहे हैं देश को इतना पार्टर इतना पार्टों की राजनीति कितनी गिर गई आपको इंडिया अलायन विभाजन की बात भारत साथियों कांग्रेस के लोगों को विभाजन की मानसिकता विरासत में मिली हुई एक कांग्रेस ही है जिसने सत्ता पूरा आईलैंड द्वीप ये कांग्रेस सरकार ने देश आजाद होने के तीस साल के बाद पड़ोसी को दे दिया ऐसे ही अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी को ऐसे ही दे दिया जा ले जाओ करो और ये सच्चाई अभी भी सामने आई है कि कांग्रेस आप कल्पना कर सकते ऐसी सोच वाले जो लोग हो मैं तो सोच करके कभी कभी काम जाता हूं अगर सरदार वल्लभ भाई पटेल न होते तो उन्हें गुजरात के गौरव की चिंता वो लोग न करते और मेरा जूनागढ़ भी पाकिस्तान के पास जाता इमेरे में गर्जना करते हैं वो तो हमारे पास नहीं होते साथियों सरदार पटेल है तो जिनका इतना बड़ा योगदान आज जी आपके बीच बैठ करके आप लोग भारत का भाग्य लिखने के बात कर सकते हैं साथियों कांग्रेस पार्टी जैसी खतरनाक मानसिकता विरोधी और नफरत है कांग्रेस के अगर सत्ता में आई तो गुजरात के लिए देश के लिए खतरनाक हालात पैदा कर सकती ये तो कह देंगे कि कच्छ में रेगिस्तान में क्या जरूरत है यार वहां तो कोई रहता नहीं है ना घास फूस है खुजाई है दे दो उनको दे नहीं लगे उनको कोई परवाह ही नहीं है उसका भी सौदा कर सकते यहां गुजरात के तटीय क्षेत्र में कई ऐसे द्वीप क्या कोई नहीं रहता कांग्रेस ऐसे द्वीपों का भी सौदा कर सकती और ये मोदी है जिसने पहली बार प्रधानमंत्री के बनने का आजादी के इतने सालों के बाद मीडिया के लोगों का काम है रिसर्च करना अच्छा होता पहला आप लोगों ने रिसर्च की होती तो। भारत सरकार के पास ये जानकारी नहीं थी कि हमारे पास कितने द्वीप है मैंने आकर के सैटेलाइट से सर्वे कराया और आज हमारे देश के आसपास हमारे समुद्र के इलाके में तेरह सौ से ज्यादा द्वीप है और कुछ द्वीप तो सिंगापुर से बड़े हैं और मैंने ये भी ठान लिया मैं उसमें से भी सिलेक्ट कर करके उसका डेवलपमेंट करूंगा ये पुलिस को कहीं

रिया ना दौलाड ने वो लगाई दी जो 14 22% साल के हैं वो पहली बार वोट करने जाने वाले 10 साल पहले देश का क्या हाल था उनको ध्यान में नहीं होगा दो दो समय की उम्र 8 साल 10 साल 12 साल देखो आपको याद होगा हवाई जहाज पर जाओ एयरपोर्ट पर जाओ रेलवे स्टेशन पर जाओ बस स्टेशन पर जाओ माइक पर से सूचना आती 24 कोई ब्लावर बैग पड़ी है तो पुलिस को जानकारी देना आसान हाँ लगा कहीं कोई टिफिन का गिरमाह है कहीं कोई बड़ा खिलौना पड़ा है आसान हाँ लगा क्यों डर रहता है बम का धमाका होगा उसमें बम रखा होगा ये सूचनाएं 2013 तब तक चलती रहती थी गुजरात तो इस बैग को आपने बिठाया ना लेकिन कार्रवाई के लिए जवानों दिल्ली परमिशन नहीं देता फायरिंग करवाने कांग्रेस सरकार पहले ऑर्डर नहीं रहा। पाकिस्तान को और देखती थी उनके इशारों पर देश के फैसले होते थे ऑर्डर नहीं रहा चूक वो इको सिस्टम आज मौके की तलाश में है नहीं रहा कांग्रेस आए तो उनके जीवन में फिर से एक बार बहा लेकिन क्या देश ऐसे दिन फिर से आने देगा क्या देश ऐसे दिन फिर से देखना चाहता बीजेपी के नेताओं का चेहरा उनके भूमि को झूठ फैला देना और देश भर में यही खेल खेल रहे हैं की खोलते हैं और फर्जी माल बेचने का खेल खेल रहे हैं साथियों कांग्रेस अब अपना नकाब उतारकर अपने असली रंग में पहले कांग्रेस पार्टी ने अयोध्या में 500 साल के बाद भगवान राम का मंदिर बना आजादी के पचहत्तर साल बाद भी उन्होंने रोड़े अट करने की कोशिश किया दावतों में फिर उड़े लेकिन ये मेरा सौभाग्य है आपके आशीर्वाद है अयोध्या में भक्त राम मंदिर जिनमें बदलाव साथियों गुजरात की धरती पे मरे आते हैं गुजरात को मुंबई में तुझे तो बात नहीं बात कर कि मारूं बजट मुंबई पानी में जाए क्या तो गुजरात में 10 वर्ष बाद 8 वर्ष दुष्कार कर पानी बिना आपका तबल का मारता है निवास नहीं आज गुजरात जब 20 वर्ष लगातार पानी मार के अपने मेह जन आंदोलन चला गया अमृत सरो बना रहे हैं जैक डेमो बना गया सुजलाम सुजलाम योजना बना रही आप बता प्रयत्न परिणाम से आज आप पीवाना पानी और खेतर ने पानी पहुंचाई दर्जा योजना में आपने खुद को तो लाभ पहुंचाने पर सौनी योजना आ जाती जल जीवन मिशन घरे घरे नरसी जल मरे મારી માતાઓ બેનોને પાથે બેડલા લેને 50 કિલોમીટર જાવ પર તો વાત કરાય તો મોદીએ બેડલા ઉતરાવી આપ્યા કારે હરમાન નવામાં ચાલ કરે જૂનાગઢ કોમર ને રંબરેલી આ બધા ગામો પાણી પહોંચે મોટા મોટી પાઇપલાઇન ના વાગે જુજરાત પાડો ને કે Maruti કાર જાય મોટી પાઇપલાઇન જ તો ના આજે ગુજરાતમાં તો જોઈ છે

मारु सपनु छे तमारु बिजली नो बिल जीरो करवा मारु सपनु छे तमारी गाडी स्कूटर स्कूटी पेट्रोल नो बिल जीरो करवा तो जगह मोदी हेल्प के जा और पाको गुजराती भाई पीएम બળ બનાવો વીજળી ઉત્પાદન કરો વીજળી ગરમા મફત પાકો અને વધારાની વીજળી સરકાર ખરીદશે તમને પૈસા આપશે એટલું જ સમયથી વીજળી પ્રદાતા દર્શો તમારું સ્કોટર હવે ઇલેક્ટ્રિક વહીકલ આવવાના છે સ્કોટર ગાડી સ્કૂટી ઇલેક્ટિક ચાટાય તો જવાય તે રાજકોટ જાવ ભોલનગર જાવ જાવ सुधी में आई गई अत्यार एक करोड़ लगभग दीदी बनाई दी थी मैं बहन ने पूछे शू कर सो तो हम तब वर्षे लाख रुपया कमाता था तो कर सो तो आदिवासी बहन था मन के साहब थोड़ा घर लाभा स्वाभाविक इच्छा था, था। थोड़ा सोनू चांदी खरीदवा बीजी बहन ने पूछे ये थोड़ा आठवा नौवा सुधी भेला बहन था तो बहन तब शू कर

मने एना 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 मैं ट्रैक्टर ले आप लोग के अब वो काम करे इसी पे ट्रैक्टर दे खेतर में बजुरी के लिए इसे तो अत्यार सुधी मार लो तो हमारी बैंक ले लोन पूरी थवाई से एकादश में पूरी थी जैसे आज राष्ट्रपति दीदी ने कमाल से एक करोड़ लगपति दीदी बनी गई से ની એપીજી તમા 3 કરોડ લગપતિ દીદી બનાવા માંગે છે ક્રાંતિ કેવી રીતે આવે છે અને સાહેબ કોંગ્રેસનો હાલ કેવા છે હું હું મારો આંકડા છે 3 કરોડ લગપતિ દીદી બનાવ એમનો પ્રોબ્લેમ છે મે એક જ સભા પૂછો તો બોલો તમે ના પૂછો જનો આપણા ગુજરાતમાં બોલો આવળો હતો દેશ કોઈ અજાણે માણતો તમે આપીએ તો बीजी टर्म में सामने अमारी सामे जे लोगो चुटकी लड़े छे भारत मा बहुमती जोई छे सरकार बनाई होय तो तुम्हारे 272 सीट जीती पड़े ओछा मोची 272 बैठे जोई गए भाजप की वाय एक एक पार्टी 272 सीट दे दे बोला वे तो हो पाए अच्छा नहीं बात पीएम पर ને તમે જાણ્યો હોય પારખ્યો હોય એને તમે ફીમ બનાવો લાવું તો તે એને છપાવે અને જો પહેલે જનો કે રેકોર્ડ જ ખબર ના હોય એને તો ફીમ બનાવી દેતો હવે એમને મેં જરા પૂછ્યું કે તમે કો તમારો કોણ બહાર છે કોનો કોને સોંપ્યો છો નામ તો આપો તો એમણે શું ફોર્મ કાઢી જો કે અમે બધી પાર્ટી વેગી થઈને દર વર્ષે એક પ્રદાન બીજા વર્ષે બીજો ત્રીજા વર્ષે તો પાંચ અવે આ લોકોને મારે કેમ સમજાવું આ બધા ગુજરાતમાં તો કે કે 10 ખડુ તો હોય અમે એક જમીન હોય એમન થાય કે આપણે પાણીની વ્યવસ્થા કરવી જોઈએ એટલે 10 10 ખડુ તો ભેગા થયા ભેગા કરીને અમે પાણીનો રૂપ વે કરવાનો વિચાર કર્યો તો કોઈ જાણકાર માણસ તો બોલાળો 100 મીટર નીચે જાઓ તો તમને પાણી મળશે તો આ 10 ખડુ તો ભેગા થયા तो क्षेत्र तो पर दस मीटर करो बीजो खेतर पर दस मीटर करो तीजों में मीटर थी जैसे અવે ભડીરોની રોજબરાની વ્યવસ્થા કરીને કે આપણે મુશ્કેલ નથી દીકરો સમર્પિત હોય તે દીકરી સમર્પિત હોય તે સંભાળી લે પણ માનગી આવી જાય તો દીકરા માટે મુસીબત થઈ જાય દીકરી માટે મુસીબત થઈ જાય કે બાપ મુજે બાપ માના બાપને ભારીમાં સકતો બાણા છોકરાઓને મોઢા કરું કે એમની દવાઓ ખર્כו કરું શું આ એવી ચિંતા દૂર સિદ્ધ તેવરતી ઉપર ના જે કોઈ હશે ગમેતે સમાજ ના ગમેતે વર્તાણ ગમેતે આર્થિક સ્થિતિ વાળા લુમેતે સિદ્ધ એન વર્તી ઉપર ના જે કોઈ હશે એના ઈલાનો ખર્જો દિલ્હી માં તમારો દીત્રો સરકાર એને પરિયેવાનો તો ગુજરાત પાસે આજા આશીર્વાદ માંગવા માટે આવ્યો છું एवी मने ताका था तो इतना बड़ा वाशिर बाद आपो रावड़ा बड़ा बहुत संतो जरा क्या बैठा हुआ था थो रे थोड़ी नहीं साथ में मैं आपने जहाँ से चलाया बोल रहा हैं आपने बदुमा i